अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ सबा और मेरी तरफ से और गोल्ड बाइट की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। और अपनी ईद को मज़ीद लज़ीज़, मीठा और मज़ेदार बनाने के लिए मेरी आज की रेसिपी को फॉलो करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।